हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्किलबी। सो आप सभी के लिए स्किलबी एक और न्यू जॉब पोस्टिंग की अपडेट लेकर के आया है। लेथे ऑपरेटर पद के लिए वैकेंसीज रखी गई हैं। गोल्फ हाइड्रोलिक एफजेड कंपनी की तरफ से वैकेंसीज हैं। 1300 से 1600 दिरहम आपको सैलरी दी जाएगी एंड टोटल 5 पदों पर ये ओपनिंग्स रखी गई है। सो 5 से 6 साल का एक्सपीरियंस आपके पास में होना चाहिए। शारजा आपकी जॉब लोकेशन रहेगी। यूएई में आपको जॉब प्रोवाइड की जाएगी। ओनली मेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं एंड इंडिया नेशनलिटी वाले कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सो बात कर लें हम जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में, तो लेथे मशीन ऑपरेटर पद के लिए 5 पदों पर ओपनिंग्स रखी गई हैं। इंडियंस मेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। 5 साल का यूएई का एक्सपीरियंस आपके पास में होना चाहिए। 1300 से 1600 दिरहम आपको सैलरी दी जाएगी। फ्री अकोमोडेशन एंड वीज़ा आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा। सो इंटरेस्टेड कैंडिडेट अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट एचआर बटन पर क्लिक करके इस भर्ती से संबंधित पूरी इन्फॉर्मेशन डायरेक्ट कंपनी के एचआर से ले सकते हैं एंड आप अपना इंटरव्यू फिक्स कर सकते हैं। सो अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई जरूर करें। अच्छी खासी सैलरी एंड ऑल अदर बेनिफिट्स आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किए जाएंगे।